हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू द रोलिंग कैमरा। आज मैं आप लोगों को एक बहुत खूबसूरत एक चीज़ दिखाने जा रहा हूँ और एक बहुत ही नेचुरल एक चीज़ दिखाने जा रहा हूँ। अभी मैं एक दुकान में रुका था जस्ट कुछ चीज़ें खरीदने के लिए और उसके बाद मैं अपनी स्कूटी में बैठा तो आई जस्ट सॉ दिस एंड इट्स ब्यूटीफुल एंड लेट्स सी ये मेरे साथ पूरा घर तक जा सकता है कि नहीं। सो लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू द स्नेल। ओके, हियर इट इज़। ये देखिए, और पता नहीं ये मेरे इसमें रेवी मिरर में कब से बैठा हुआ है एंड शायद ये मेरे साथ सफ़र कर रहा है एंड इट्स ब्यूटीफुल एंड इट्स सो स्मॉल। सो चलते देखते हैं ये पूरा मेरे घर तक पहुंचता है कि नहीं। मैं अभी जस्ट अपने डाइव सेंटर से घर ही जा रहा था। सो लेट्स सी ये पूरा घर तक पहुंचता है कि नहीं। हाँ ओके, मैं ओके ऐसे ही करके चलाते देखते हैं। नहीं एक्सीडेंट हो जाएगा। ओके मैं घर जाके पहुंच के मैं और एक छोटा क्लिप लूँगा। ओके लेट्स सी, सर्वाइव बडी, लेट्स गो फॉर अ राइड। ओके मैं अभी भी चला रहा हूँ गाड़ी को, अभी भी मेरे साथ है मेरा, वो है अभी भी हमारे साथ। स्टिकिंग ऑन स्टिकिंग ऑन। That is squid. Bye. There he is. Oh, yes. Watch guy. And he has survived the ride. Oh, watch guy. There he is. And he's made it. Wow. So cute. Chalo, bye kar do, bye. Tata, bye bye. Yo. He's already in a yo position. I'm just gonna leave it there and let's hope it's find some leaves for him or for her. And it's awesome. Don't get to see these things every day. I hope you like the video, guys. Bye bye.